लिंग मुद्रा। लिंग मुद्रा में मुट्ठी बांधें तथा बाएं हाथ के अंगूठे को खड़ा रखें, अन्य उंगलियां बंधी हुई रखें। लाभ ये होगा कि शरीर में गर्मी पड़ेगी, सर्दी, जुकाम, दमा, खांसी, साइनस, लकवा तथा निम्न रक्तचाप में लाभप्रद है। कफ को सुखाती है। सावधानी ये बरतनी है कि इस मुद्रा का प्रयोग करने पर जल, फल, फलों का रस, घी और दूध का सेवन अधिक मात्रा में करें। इस मुद्रा को अधिक लंबे समय तक न करें।